अब आपको 2 फिंगर अंदर डाल के पानी निकालने की पहले कोशिश करना। कई बार 2-3 बार निकलता नहीं है, फिर निकलता है। जितना भी पानी था पेट का निकल चुका है। हाथों को साफ कर ले आप। और हैंकी से क्लीन कर ले नोज। इससे नोज भी क्लीन हो जाती है। जितना भी म्यूकस है, कफ है, सब निकलता है इजीली। तो इस प्रकार कुंजल क्रिया करें तो आपको काफी अच्छा इन एसिडिटी में, ज़्यादा कफ में, या जिन लोगों का पित्त और कफ पूरा डिस्टर्ब है बॉडी का, उसमें रिलीफ मिलेगा। और बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। योगा करने से तो हमेशा फ़ायदा होता है, बस सही तरीके से करना चाहिए। बिल्कुल जैसे रूल्स रेगुलेशन के साथ। अगर आपने कहीं भी गलती की तो फिर उसके जिम्मेदार आप ही होते हैं। तो प्रॉपर तरीके से सीख कर, प्रॉपर तरीके से एक्सपर्ट को देख कर फिर आप ट्राई करें। मन से कभी आप कोई चीज़ फर्स्ट टाइम अगर कर रहे हैं तो मन से कभी ना करें।